तो आज के इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास इन्फिनिक्स स्मार्ट 9 HD फ़ोन है और उसमें कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रहा है तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए, ऐप्स या एप्लीकेशन करके एक ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। ऊपर में ऐप मैनेजमेंट में भी आपके फ़ोन में ऐप मैनेजर या फिर से मैनेज ऐप लिस्ट के नाम से आ सकता है, तो इस पर क्लिक करिए, फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए और बेसिकली फ़ोन या फिर से कह सकते हैं कि डायलर ऐप को ढूंढकर उस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। फिर दोस्तों परमिशंस वाले ऑप्शन पर क्लिक करिए और यहाँ पर माइक्रोफोन को चेक करिए। अगर माइक्रोफोन डोंट अलाउ हो रखा है तो उसे अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जितने भी सारे परमिशंस मांगे जा रहे हैं जैसे कि फ़ोन, ठीक है, तो फ़ोन को भी अलाउ कर दीजिएगा। ऑलमोस्ट सभी परमिशंस आपको अलाउ करने हैं। अलाउ करने के बाद बैक आइए और मैनेज नोटिफिकेशंस पे फिर क्लिक करिए और अलाउ नोटिफिकेशंस को ऑन कर दीजिएगा, चेक बॉक्स को टिक कर दीजिएगा। उसके बाद बैक आइए और स्टोरेज यूसेज पर क्लिक करिए और क्लियर कैच पे क्लिक करने के बाद बैक करके फिर से सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करिए और सेकेंड नंबर पे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। सिम 1 और सिम 2 शो करेगा। जिस भी सिम कार्ड पर आवाज़ से न जाने वाली प्रॉब्लम है, ठीक है, तो उसे जो है वो सेलेक्ट करिए। सेलेक्ट करने के बाद सबसे नीचे में ऑपरेटर का ऑप्शन मिलेगा। मे बी आपके फ़ोन में ये मोबाइल नेटवर्क करके भी ऑप्शन हो सकता है, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर ऑटो सेलेक्ट ऑन मिलेगा तो इससे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद ये थोड़े टाइम के लिए सर्चिंग लेगा, 10 से 15 सेकेंड के लिए ये सर्चिंग ले सकता है। उसके बाद ये ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे सेलेक्ट हो जाएगा। वहीं पे आपने जो ऑटो सेलेक्ट को ऑफ किया है तो उसे ऑन कर दीजिएगा। ये सारे सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा तो आप अपने फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों आवाज़ नहीं जाने की जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी, आवाज़ जाने लगेगी।